कहते हैं कि नेचर की अपनी ही अलग धुन होती है और अपनी ही वाणी, इसके जैसी सुकून भरी और कोई आवाज नहीं। अब जब नेचर ट्रैक्स या कैंपिंग या फॉरेस्ट वॉक्स करने नहीं मिल रहे हैं तो हमें उन आवाजों की काफी याद आती है और सोच रहे हैं कि काश इस वक्त घर ना होते और इन आवाजों के बीच कहीं गुम हो रहे होते। Here are some sounds of nature that we'd all rather want to be around right now. चाहे वो दूर से सुनाई देता झरना हो या फिर पास बैठकर बहता हुआ देख झरना, the gurgling sound of the fresh water falling down is just so pleasant to the ear. सुबह उठकर सनराइज के वक्त जब आसपास सन्नाटा हो तो साथ देने के लिए बस कुछ बर्ड्स ही होते हैं। एंड इवन बेटर अगर किसी नई जगह पे कोई एग्जॉटिक बर्ड्स की आवाज सुनाई दे तो फिर तो सुबह और भी बन जाती है। The salty air and sea breeze quote is almost used by everyone who's been at a beach once. अब क्या करे, दरिये पे चलती हुई ठंडी हवा, वो खारा पानी और गीली मिट्टी, they often make us yearn to go back to a beachy place. बहती हुई नदी के किनारे बैठ कई सारे पुराने पोएट्स ने अपनी इंस्पिरेशन ली है। It's said that the sound of a bubbling river is not just pleasant to the ear, but also proves to be very effective for soothing and calming the mind. बारिश की आवाज से तो किसे प्यार नहीं, ऐसे ही नहीं रोमांटिसाइज किया जाता इस मौसम को। From droplets falling on the roof of your home, to loud showers with thunders, from the sound of splashing puddles with your feet, to lightning from the clouds. बारिश की आवाजों का कोई कमी नहीं। जब पानी की आवाज से इतना प्यार हो तो फिर आग को कैसे भूल जाए। Can you recollect the noise of the logs of wood as the embers blow up in the wind? The crackling sound from a warm bonfire with some close friends and a cold night is highly desirable right now. अफसोस की बात है कि इस लॉकडाउन के कारण अब जब नेचर एंड द फ्लोरा एंड फाना हैव बिगन टू फ्लरिश एंड थ्राइव, हम घर पर है और इसका लुत्फ नहीं उठा पा रहे। We hope this is a lesson to all of us to preserve nature so that we get to flawlessly hear these beautiful sounds even after everything comes back to normal.